एक छोटी सी बात जो आप नोटिस भी नहीं करते, आपने अभी अपने दांतों को जकड़ कर रखा है। हेलो, मैं डॉक्टर आकांक्षा पाठक। आज हम बात करेंगे ब्रक्सिज्म के बारे में। आइए जानते हैं ब्रक्सिज्म क्या होता है। ब्रक्सिज्म जब अपने दांतों को बुरी तरीके से क्लेंच करते हैं, यानी कि इस तरीके से। इन जनरल हमारे दांतों के बीच में 2 mm to 4 mm गैप होना चाहिए। जब आप खाते हैं तभी ये दांत आपस में मिलते हैं, अदरवाइज आप नोटिस करिएगा दांतों के बीच में गैप रहता है। बट ड्यू टू स्ट्रेस एंड वेरियस रीज़न हम अपने दांत को क्लेंच करते हैं, जिसे हम हिंदी में भींचना भी कहते हैं। क्लेंचिंग से जो हमारा आउटर लेयर होता है ऑक्लूजल सरफेस का, ये वाले सरफेस का, ये वियर ऑफ कर जाता है, जिसकी वजह से सेंसिटिविटी होती है और धीरे धीरे हमारी बाइट कम होने लगती है। टिथ क्लेंचिंग की वजह से हमें जबड़े में दर्द होता है, जबड़े के जॉइंट में पेन होता है, इवन हेडेक भी होता है। इससे हम बच सकते हैं डे टू डे प्रैक्टिस से, और ये लॉन्ग टर्म पे जब रहता है इसकी वजह से ब्रक्सिज्म होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।